Good morning to all students. In the last video of class 12 business studies, we discussed the third pillar of directing process, that is leadership. You know, leadership is a process of influencing the behavior of people by making them strive voluntarily towards the achievement of goal. The process of leadership is the use of non-coercive influence to direct and coordinate the activities of the number of the organized group towards the achievement of group objective. According to George Terry, leadership is the activity of influencing people to strive willingly for group objective. In the last video, we discussed features of leadership, in which we study leadership is the ability of an individual to influence people. Leadership tries to bring change in the behavior of others. Leadership is exercised to achieve common goal of the organization. Leadership explains the interpersonal relationship between leaders and followers. And leadership is a continuous process. As well as we discussed importance of leadership, because leadership helps to influence the behavior of people. It provides confidence. It introduces changes. It handles conflicts. And it also helps to provide a training. And we also discussed the another topic, qualities of a good leader. When we are talking about the leader, how any individual become a successful leader, basic and important qualities are given by which we can understand what is a good leader, who is a good leader and who is a good not. For example, physical features of the leader, knowledge of the leader, integrity, power, initiative and courageousness, communication skill, motivation skill, self-confidence, power to take a decision, and social skill. In today's video, we will move to the next topic of leadership, that is leadership style. You know very well, a different style of leadership is taken by different leader. Generally, this style is totally depend on the behavior of subordinates. How we will manage our subordinate and followers, which are totally depend on the leadership styles. A leadership style is a result of leader philosophy, personality, behavior, experience and value system. कोई भी लीडर अपनी लीडरशिप की स्टाइल जो भी अडॉप्ट करता है, वो अपनी फिलॉसफी के कारण, अपनी पर्सनालिटी, अपने बिहेवियर, अपने एक्सपीरियंस और अपने वैल्यू सिस्टम के अकॉर्डिंग उसको अडॉप्ट करता है. जनरली लीडरशिप जो स्टाइल होती है, वो सबॉर्डिनेट को कंट्रोल करने के लिए, सबॉर्डिनेट से वर्क कराने के लिए, उनको इन्फ्लुएंस करने के लिए अडॉप्ट की जाती है. यानी अगर हम बात करें तो लीडरशिप स्टाइल का जो सेलेक्शन होता है, वो लीडर अपनी फिलॉसफी, पर्सनालिटी, बिहेवियर, एक्सपीरियंस के साथ करता ही करता है. साथ ही साथ वो अपने फॉलोअर्स को भी एनालिसिस करता है कि उसके फॉलोअर किस तरह के हैं, वो ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, कम एक्सपीरियंस्ड हैं या मॉडरेट एक्सपीरियंस्ड हैं. सो वो उस अकॉर्डिंग अपनी लीडरशिप स्टाइल को चूज करता है. दे आर बेसिकली थ्री टाइप्स ऑफ लीडरशिप स्टाइल. द फर्स्ट वन इज ऑटोक्रेटिक, सेकेंड इज अ डेमोक्रेटिक एंड नंबर थर्ड इज फ्री रेन. Let's we discuss the different leadership style. The first style of leadership is autocratic leadership style. An autocratic leader exercises complete control over the subordinates. He gives order and expects his subordinates to follow them. It follows one-way communication, as the subordinates acts only according to the command given by the manager. यानी ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल एक ऐसी
स्टाइल होती है जिसमें लीडर ऑटोक्रेटिक की भूमिका निभाता है, यानी उसका अपने सबॉर्डिनेट पे कंप्लीट कंट्रोल होता है। वो अपने सबॉर्डिनेट्स को ऑर्डर देता है और एक्सपेक्ट करता है कि उसके सबॉर्डिनेट उसके ऑर्डर को फॉलो करें। ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल में वन वे कम्युनिकेशन होता है। वन वे कम्युनिकेशन मतलब सिर्फ ऑर्डर दिया जाता है और फॉलोअर्स से सजेशन नहीं लिया जाता, और ये उम्मीद की जाती है कि सबॉर्डिनेट्स को जैसा डिस्क्रिप्शन दिया जा रहा है, जैसा डायरेक्शन दिया जा रहा है, वो वैसा काम करें। द लीडर इज डॉगमेटिक एंड डज नॉट विश टू बी चेंज और अपोज्ड। और लीडर जो होता है वो डोमिनेटिंग नेचर का होता है और वो कभी ये नहीं एक्सेप्ट करता है कि कोई चेंज हो और ना ही उसका कोई अपोज्ड करे, यानी कोई उसका विरोध करे। दिस लीडरशिप टाइप इज़ वेरी इफेक्टिव इन गेटिंग प्रोडक्टिविटी इन फैक्ट्री सिचुएशन एंड फैसिलिटेट क्विक डिसीजन मेकिंग। अब देखिए, ये लीडरशिप स्टाइल कब बेनिफिट होती है लीडर के लिए, जब उसे फैक्ट्री में प्रोडक्शन कराना होता है। यानी फैक्ट्री में एक फैक्ट्री मैनेजर है या लीडर ऑफ द फैक्ट्री फोरमैन है, तो वो जितने भी उसके अंडर में वर्कर होंगे उनको वो इंस्ट्रक्शन देगा, कहेगा ऐसे काम करो ताकि प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो। एज वेल एज विद द हेल्प ऑफ ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल हम डिसीजन को भी ईजली एंड क्विक ले सकते हैं, क्योंकि इसमें हम किसी भी प्रकार का सबॉर्डिनेट से ना सजेशन ना कोई डिस्कशन नहीं करते। तो यहाँ जो डिसीजन पावर होता है वो मोनोपोली होता है, यानी लीडर के पास होता है। सो लीडर ना तो कोई उससे सजेशन लेता है ना ही डिस्कशन करता है, तो वो डिसीजन जो होता है वो क्विक होता है। एज शोन इन द डायग्राम द डिसीजन मेकिंग पावर इज सेंट्रलाइज इन द लीडर। यही मैं बात बता रहा था कि अंदर ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल में जो डिसीजन मेकिंग पावर होता है वो सेंट्रलाइज्ड होता है, यानी वो सिर्फ लीडर के पास होता है और उसके अंदर सारे सबॉर्डिनेट्स एंड फॉलोअर वर्क करते हैं। इसमें देखिए सिर्फ एरो का निशान नीचे गया है, यानी सिर्फ वो इंस्ट्रक्शन देता है। इससे ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल को वी कैन ऑल्सो नोन एज द बॉस सेंटर्ड लीडरशिप। यानी जो पूरा जो सेंट्रल पॉइंट होता है इस लीडरशिप स्टाइल का होता है बॉस। बॉस ही ऑर्डर देता है, बॉस ही डिसीजन लेता है, बॉस ही लोगों से काम कराता है। इसमें सबॉर्डिनेट्स की कोई भूमिका नहीं होती है, सिर्फ वो काम करें और लीडर के इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें। अब प्रश्न ये उठ रहा होगा आपके मन में कि सर ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल कब अच्छी है। तो जैसे आपने देखा कि ये लीडरशिप स्टाइल तब अच्छी होती है जब हम फैक्ट्री में प्रोडक्शन की बात कर रहे हों या हमें बिजनेस में क्विक डिसीजन लेना हो, एज वेल एज जब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई न्यू एम्प्लॉई होता है। न्यू एम्प्लॉयज होते हैं तो उस सिचुएशन में भी हम लोग ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल को फॉलो करते हैं, लीडर के द्वारा फॉलो किया जाता है ताकि उन्हें सिखाया जा सके। उन्हें सिर्फ सिखाना है हमको, और जब वह न्यू एम्प्लॉयज़ हैं उनको ना कोई एक्सपीरियंस है ना कोई नॉलेज है, सो उन्हें सिर्फ सिखाने के लिए वन वे कम्युनिकेशन रखा जाता है, उनके इफ या बट से कोई लेना देना नहीं होता। लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ लीडरशिप स्टाइल, दैट इज डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप। इसका नाम ही है, जैसे हमारी इंडिया कंट्री डेमोक्रेटिक है वैसे ही लीडरशिप स्टाइल का एक और टाइप होता है डेमोक्रेटिव और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप स्टाइल। अ डेमोक्रेटिक लीडर टेक्स डिसीजन आफ्टर कंसल्टेशन एंड इनकरेज द पार्टिसिपेशन ऑफ सबॉर्डिनेट्स। दिस लीडरशिप स्टाइल इज मोर कॉमन एंड पॉपुलर एज इट इंश्योर अचीवमेंट ऑफ गोल व्हेन दे आर सेट विद द एक्सेप्टेंस ऑफ द सबॉर्डिनेट्स देमसेल्व्स। अ डेमोक्रेटिक लीडर प्रोवाइड फ्रीडम ऑफ थिंकिंग एंड लिसनिंग टू सजेशन ग्रीवेंसेस एंड ओपिनियंस ऑफ सबॉर्डिनेट्स। This improves the attitude of the employees toward their jobs and organization, thereby increasing their morale.
इफ़ यू आर डिस्कसिंग अबाउट दी ऑटोक्रेटिक एंड पार्टिसिपेटिव सॉरी डेमोक्रेटिक एंड पार्टिसिपेटिव लीडरशिप स्टाइल में, तो इसमें क्या होता है, जब भी कोई लीडर डिसीज़न लेता है तो वो पहले अपने सबॉर्डिनेट से कंसल्ट करता है और उनको पार्टिसिपेशन के लिए इनक्रेज करता है। और ये जो टाइप की लीडरशिप स्टाइल है वो ज़्यादा कॉमन है, पॉपुलर है, क्योंकि इसमें सबॉर्डिनेट्स की भी एक्सेप्टेंस होती है, यानी इसमें वन वे कम्युनिकेशन तो होता नहीं, यानी अगर कोई भी काम करना है तो लीडर जो है ग्रुप का, फर्स्टली ही कॉन्टेक्ट विद देयर सबॉर्डिनेट्स एंड फॉलोअर्स, उनको इनवाइट करता है कि प्लीज़ इस डिसीज़न में हमारी हेल्प करिए, सब लोग एक सजेशन देते हैं। लीडर क्या होता है, लोगों को सजेशन एक्सेप्ट करता है, उसके हिसाब से वो क्या करता है, डिसीज़न लेता है, जिससे क्या होता है सबॉर्डिनेट्स के अंदर एक एक्सेप्टेंस की भावना होती है, यानी जो भी डिसीज़न लिया जाता है उसे वो एक्सेप्ट करते हैं, क्योंकि पता है कि जो भी डिसीज़न लिया गया है वो हमसे सजेशन लेने के बाद, हमसे डिस्कशन करने के बाद लिया गया है। एंड द वन मोर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस लीडरशिप स्टाइल कि डेमोक्रेटिक लीडर जो होता है वो हमेशा अपने एम्प्लॉयज़ को फ्रीडम दिया रहता है। किस चीज़ की फ्रीडम दी जाती है, सोचने की और उनके सजेशन को सुनने की, उनके ओपिनियंस को भी जानने की लीडर क्या करता है, पूरी स्वतंत्रता यानी पूरा फ्रीडम देता है, जिससे एम्प्लॉयज़ का जो एटीट्यूड है अपने जॉब के लिए एंड अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो इम्प्रूव होता है, और उनका मोरल मीन्स होता है काम करने की इच्छा, विलिंगनेस टू डू द वर्क। जब हम किसी भी व्यक्ति को, किसी भी पर्सन्स को काम कराते हैं और उससे सजेशन नहीं लेते हैं या उससे कंसल्ट नहीं करते हैं, तो उसके अंदर उस काम को लेकर मोराल कम हो जाता है। सो विद दी हेल्प ऑफ डेमोक्रेटिक एंड पार्टिसिपेटिव लीडरशिप वी इम्प्रूव द एटीट्यूड ऑफ द एम्प्लॉयज एज वेल एज इंक्रीजिंग देयर मोराल। द नेक्स्ट पार्ट, दिस स्टाइल इज ऑफ म्यूचुअल बेनिफिट विच अलाउज सबॉर्डिनेट टू बिकम पार्ट ऑफ टीम एंड हेल्प लीडर टू मेक बेटर डिसीजन। इस स्टाइल में आपने देखा कि सबॉर्डिनेट्स हों और लीडर हो, दोनों एक टीम की तरह काम करते हैं और डिसीजन लेने में एक दूसरे की मदद करते हैं। एज शोन इन द फिगर द लीडर इन्वॉल्व सबॉर्डिनेट्स इन डिसीजन मेकिंग, सो वी कैन से इट इज़ अ ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप। इसको हम लोग इस और नाम से भी जानते हैं, ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप। ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप में क्या होता है, इसमें जो लीडर ऑफ द ग्रुप होता है वो सेंटर में होता है और उससे सब लोग कनेक्ट होते हैं, उनके फॉलोअर्स, और जिसमें एरो देखिए ऊपर भी जा रहा है नीचे भी जा रहा है, यानी वो अपने ऑर्डर्स देता भी है और उनसे सजेशंस, उनसे ओपिनियंस लेता भी है, ताकि वो एक इफ़ेक्टिव एंड करेक्ट डिसीज़न ले सके। सो इन दिस फिगर ए इज़ द लीडर हु कंसल्ट विद द ग्रुप, बट इन ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल ए इज़ द लीडर हु बॉसेस अराउंड एंड गिव ऑर्डर्स। नाउ वी विल मूव टू द थर्ड स्टाइल ऑफ लीडरशिप, दैट इज फ्री रेन और लेजिस फेरी लीडरशिप। It involves complete delegation of authority so that subordinates themselves take decision. The free rein leader avoids holding power and surrender the authority to subordinates. इसमें क्या होता है, decision लेने का right जो होता है वो leader के पास या superior के पास नहीं होता। Laissez-faireian free rein leadership style में जो लीडर होता है वो अपनी अथॉरिटी को कंप्लीट डेलीगेशन दे देता है, कंप्लीट डेलीगेट कर देता है अपने सबॉर्डिनेट्स में कि वो खुद डिसीज़न लें। ऑटोक्रेटिक में लीडर खुद डिसीज़न लेता था, डेमोक्रेटिक में डिसीज़न लेता था लेकिन अपने सबॉर्डिनेट्स, अपने फॉलोअर्स से सजेशन लेकर लेता था, बट फ्री रेन और लेजिस फेली लीडरशिप में डिसीज़न लीडर लेता ही नहीं है, वो डिसीजन लेने का अधिकार या राइट सबॉर्डिनेट्स के पास होता है, क्योंकि इस सिचुएशन में, इस लीडरशिप स्टाइल में लीडर अपना अथॉरिटी जो होता है वो पूरा का पूरा अपने सबॉर्डिनेट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है।
द फ्री रेन लीडर अवॉइड्स होल्डिंग पावर एंड सरेंडर द अथॉरिटी टू सबॉर्डिनेट्स. दिस इज ऑल्सो नोन एज अ लेजिस्फेरी विच मीन्स नो इंटरफेरेंस इन द अफेयर ऑफ अदर्स. दिस स्टाइल ऑफ लीडरशिप इज एप्रोप्रिएट वेन द सबॉर्डिनेट्स आर वेल ट्रेंड, नॉलेजबल, सेल्फ मोटिवेटेड एंड रेडी टू एज्यूम रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट लाइन कि ये लीडरशिप स्टाइल को हम कब फॉलो करते हैं. इस लीडरशिप स्टाइल को हम तब फॉलो करते हैं जब हमारे सबॉर्डिनेट्स और हमारे फॉलोअर्स वेल ट्रेंड हों, नॉलेजबल हों, सेल्फ मोटिवेटेड हों और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने के लिए कैपेबल. एक मन में प्रश्न ये भी आ रहा होगा आपके कि सर इसको लेजिस्फेरी क्यों कहते हैं. लेजिस्फेरी का मतलब क्या होता है? फ्री रेन लीडरशिप स्टाइल का मतलब जिसमें कोई भी बंदिशें नहीं होती, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होती. एज वेल लेजिस्फेरी का मतलब होता है नो इंटरफेरेंस इन द एफर्ट्स ऑफ अफेयर्स ऑफ अदर्स. ये लाइन याद रखिएगा, लेजिस्फेरी विच मीन्स नो इंटरफेरेंस इन द अफेयर्स ऑफ अदर्स. यानी इसमें क्या होता है, जो लीडर होता है वो अपनी अथॉरिटी दे देता है अपने सबॉर्डिनेट्स को और सबॉर्डिनेट्स अब डिसीजन लेता है. सो उसके अफेयर में लीडर का कोई इंटरफेरेंस नहीं होता है. ओके, सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लेजिस्फेरी? लेजिस्फेरी मीन्स नो इंटरफेरेंस इन द अफेयर ऑफ अदर्स. प्लीज़ माइंड इट दिस लाइन. ओके, दिस इज अ सबॉर्डिनेट सेंटर्ड लीडरशिप. आपने ऑटोक्रेटिक में देखा कि लीडर एक ऑटोक्रेटिक था, डोमिनेटिंग था, वो अपने सबॉर्डिनेट से कुछ नहीं पूछता था. यहाँ पर क्या है, बॉस सेंटर्ड ना होके सबॉर्डिनेट सेंटर्स की बात हो रही है. सबॉर्डिनेट सेंटर्स का मतलब यहाँ पे सारा काम फॉलोअर्स एंड सबॉर्डिनेट्स को करना है. इसमें लीडर जो है वो ऊपर है कहीं, उसका अपने फॉलोअर्स एंड सबॉर्डिनेट से कोई लेना देना नहीं है. जो सबॉर्डिनेट्स एंड फॉलोअर हैं बी सी डी ई, वो अपने इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर रहे हैं, अपने में सजेशन ले रहे हैं और अपने से वो खुद डिसीजन ले रहे हैं. बी अपना खुद ले रहा है, सी अपना खुद ले रहा है, डी अपना खुद ले रहा है, ई अपना ले रहा है. ए ने बस अपना अथॉरिटी किसको रिस्पॉन्स किसको डेलीगेट कर दी है, बी सी डी ई को. सो दिस लीडरशिप स्टाइल इज ऑल्सो नोन एज सबॉर्डिनेट सेंटर्ड लीडरशिप. ए इज अ लीडर हु अवॉइड्स यूज ऑफ पावर एंड गिव्स फ्रीडम टू सबॉर्डिनेट्स. ओके, तो अगर हम लोग थोड़ा सा याद करें तो ऑटोक्रेटिक कब अडॉप्ट किया जाता था? ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल इज अडॉप्टेड व्हेन सबॉर्डिनेट्स एंड फॉलोअर आर फ्रेशर. डेमोक्रेटिक और पार्टिसिपेटिव लीडरशिप स्टाइल इज अडॉप्टेड व्हेन फॉलोअर एंड सबॉर्डिनेट्स इज मॉडरेट, हैव अ मॉडरेट नॉलेज अबाउट द वर्क. और वो तभी काम कर सकते हैं जब उनको लीडर की थोड़ी बहुत हेल्प मिलती रहे. बट इन द फ्री रेन और लेजिस्फेरी लीडरशिप स्टाइल इज अडॉप्टेड व्हेन द एम्प्लॉयज और सबॉर्डिनेट्स और फॉलोअर आर वेल ट्रेंड, नॉलेजबल, सेल्फ मोटिवेटेड एंड रेडी टू एज्यूम रिस्पॉन्सिबिलिटी. नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ टूडेज वीडियोज, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन different style of leadership. You know very well, अभी हमने पढ़ा कि there are basically three types of leadership style: autocratic, जिसे हम लोग कहते हैं authoritative, democratic and laissez-faire style. So in this video we also make a difference between different style of leadership. The first phase is a decision making, you know very well. In the autocratic style of leadership, leader takes all decision, wherein democratic, leader consults subordinates on all proposed action. But in laissez-faire style, subordinates themselves take decision. So इसमें boss decision लेता है, इसमें subordinates and follower decision लेते हैं, इसमें दोनों मिलकर decision लेते हैं. The second part, on the basis of communication,
ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल में जो कम्युनिकेशन होता है वो वन वे होता है, यानी टॉप टू बॉटम डाउनवर्ड की तरह होता है। डेमोक्रेटिक में जो कम्युनिकेशन का फ्लो होता है वो टू वे होता है, यानी सुपीरियर टू सबॉर्डिनेट एंड सबॉर्डिनेट टू सुपीरियर। बट इन लेजिस्फेरी द फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन इज़ फ्री, वहाँ पे कोई सुपीरियर एंड सबॉर्डिनेट तो होता नहीं, क्योंकि सुपीरियर ने ऑलरेडी अपनी अथॉरिटी सबॉर्डिनेट्स को डेलीगेट कर देता है। सो कम्युनिकेशन जो होता है वो सबॉर्डिनेट्स के बीच में ही होता है। द थर्ड वन इज़ इनिशिएटिव टू सबॉर्डिनेट्स। ऑटोक्रेटिक में इनिशिएटिव के लिए और सेल्फ डेवलपमेंट के लिए कोई स्कोप नहीं होता, क्योंकि पूरी चीज़ें बॉस सेंटर्ड होती है। डेमोक्रेटिक में थोड़ा बहुत इनिशिएटिव एंड सेल्फ डेवलपमेंट का स्कोप होता है, बट इन लेजिस्फेरी में फुल स्कोप फॉर इनिशिएटिव एंड सेल्फ डेवलपमेंट होता है, क्योंकि पूरा का पूरा काम सबॉर्डिनेट्स को ही करना होता है। वेयर इज ऑन द बेसिस ऑफ डेलीगेशन इन ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल द कंप्लीट कंट्रोल एस्टेब्लिश बाय द लीडर, क्योंकि इसमें सारा कंट्रोल किसका होता है, लीडर का होता है। इन डेमोक्रेटिक स्टाइल में हम लोग अथॉरिटी को डेलीगेट कर देते हैं सम पार्ट ऑफ द एरियाज में, और कोई भी डिसीजन लेने में उनसे कंसल्ट करते हैं। बट इन लेजिस्फेरी स्टाइल में वी डिस्ट्रीब्यूट द अथॉरिटी एमंग सबॉर्डिनेट्स, यानी यहाँ पे कंप्लीट डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी होता है। ऑटोक्रेटिक में तो होता ही नहीं है, डेमोक्रेटिक में थोड़ा बहुत होता है, लेकिन लेजिस्फेरी में हम हर लेवल में एक तरह से कह सकते हैं डिसेंट्रलाइजेशन का स्कोप हम लोग एस्टेब्लिश करते हैं। फोकस ऑन द बेस ऑफ फोकस, तो ऑटोक्रेटिक स्टाइल में बॉस सेंटर्ड लीडरशिप होती है, डेमोक्रेटिक में ग्रुप सेंटर्ड लीडरशिप होती है, एंड लेजिस्फेरी में सबॉर्डिनेट सेंटर्ड लीडरशिप पाई जाती है। नाउ द सिक्स एंड इम्पॉर्टेंट पार्ट इज ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। इफ यू वॉन्ट टॉकिंग अबाउट द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, तो यू नो वेरी वेल ऑटोक्रेटिक स्टाइल में तो कोई ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात होती नहीं है, क्योंकि इट इज़ ऑल्सो नोन एज आई स्टाइल। इसमें लीडरशिप आई, मैं ही हूँ और कोई नहीं। और डेमोक्रेटिक में क्या होता है, वी स्टाइल, हम हैं, यानी यहाँ सिर्फ बॉस होता है, अपने आप को ही सिर्फ समझता है, उसमें सबॉर्डिनेट्स के लिए कोई चांसेस नहीं होते हैं। बट डेमोक्रेटिक में बॉस एंड सबॉर्डिनेट्स दोनों होते हैं, सो उसको हम लोग मिला के बात करते हैं, आई रिप्लेस बाई वी। वैसे अंदर लेजिस्फेरी में क्या होता है, यू स्टाइल, यानी इसमें आई वी का कॉन्सेप्ट नहीं होता, यू यानी आपको ही सब कुछ करना है, इसमें खुद करना, इसमें हम सब मिलके करें, और इसमें यू स्टाइल होता है। ऑन द बेसिस ऑफ डिसिप्लिन, ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल में एक डिसिप्लिन का फॉर्म होता है। डिसिप्लिन मीन्स व्हाट, कि इसमें डिसिप्लिन एस्टेब्लिश किया जाता है बाय द हेल्प ऑफ लीडर टू द एम्प्लॉयज। अपने एम्प्लॉयज को लीडर क्या करता है, डिसिप्लिन अडॉप्ट करता है, इसमें ऑर्डर फॉलो किया जाता है एंड डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ता है। बट इन केस ऑफ डेमोक्रेटिक में इंटरचेंजेस ऑफ आइडियाज़, इसमें आइडियाज़ को इंटरचेंज किया जाता है, लोग एक दूसरे के आइडियाज़ को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। एज वेल एज इन द लेजिस्फेरी वी आर टॉकिंग अबाउट द सेल्फ डिसिप्लिन और कंट्रोल, यानी यहाँ पे डिसिप्लिन और कंट्रोल की अगर हम बात करें तो वो खुद पे डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ सुपीरियर जो होता है अपने सबॉर्डिनेट को सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी दे देता है। सो इन दिस सिचुएशन वी आर टॉकिंग अबाउट द सेल्फ डिसिप्लिन एंड सेल्फ कंट्रोल। नाउ द लास्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस इज रोल ऑफ लीडर। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द रोल ऑफ लीडर, सो इन द ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल वी कैन से अ लीडर और अ मैनेजर हैज अ स्ट्रिक्ट नेचर हु गिव्स ऑर्डर एंड इंस्टेड दैट दे आर ऑबेड, यानी वो जो इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ऑर्डर दे रहा है, लोग उसको फॉलो करें, और जो फॉलो नहीं करता उसे पनिश किया जाता है। बट इन केस इन द सिचुएशन ऑफ डेमोक्रेटिक वी कैन से लीडर एज अ लीडर बिलीव्स इन द टीम वर्क, लीडर टीम वर्क में बिलीव करता है। सो हु ऑपरेट्स अकॉर्डिंगली टू मेजॉरिटी ओपिनियन, यानी जो मेजॉरिटी का ओपिनियन होगा हम उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। बट इन लेजिस्फेरी और फ्री रेन लीडरशिप स्टाइल में सिंपली अ कॉन्टैक्ट हु ब्रिंग्स रिसोर्स फॉर द ग्रुप फॉर अचीविंग अ गोल, यानी सिर्फ बॉस का काम ये होता है रिसोर्सेज प्रोवाइड करना अपने सबॉर्डिनेट्स को, और सारा काम सबॉर्डिनेट्स करते हैं। यानी अगर हम बेसिकली बात करें तो रोल ऑफ लीडर की, तो ऑटोक्रेटिक में लीडर का रोल क्या होता है, एज अ स्ट्रिक्ट पर्सन,
बट इन अ डेमोक्रेटिक टीम लीडर, इन अ लेजिस्फेरी लीडर बिहेव्स लाइक अ रिसोर्स पर्सन. ही प्रोवाइडेड रिसोर्सेज टू देयर एम्प्लॉयज एंड एम्प्लॉयज आर फ्री टू परफॉर्म देयर जॉब. सो हमने तीनों स्टाइल पढ़ने के बाद इन तीनों स्टाइल में क्या डिफरेंस हो सकता है उसको भी हम लोगों ने स्टडी किया. तो देयर बेसिकली 8 डिफरेंसेस बिटवीन डिफरेंट स्टाइल ऑफ लीडरशिप. अगर हम एक और डिफरेंस की बात करें ऑटोक्रेटिक डेमोक्रेटिक लेजिस्फेरी में, वो है सुटेबिलिटी के बेसिस पे. तो ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल कब सुटेबल होती है? जब एम्प्लॉयज नए होते हैं, उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस या नॉलेज नहीं होता वर्क का, तो वहाँ हमें ऑटोक्रेटिक लीडरशिप स्टाइल को फॉलो करना पड़ता है. डेमोक्रेटिक स्टाइल तब फॉलो करनी पड़ती है जब एम्प्लॉयज़ या फॉलोअर सेमी नॉलेजेबल होते हैं, सेमी एक्सपीरियंसड होते हैं. उन्हें नॉलेज तो है बट उतनी ज़्यादा नहीं है, उन्हें अपने लीडर की ज़रूरत पड़ेगी, लीडर से कंसल्टेशन उनको करना पड़ेगा. सो वहाँ लीडर रिस्क नहीं लेता है, वहाँ खुद ही डिसीजन लेता है, लेकिन उनसे सजेशन और उनसे ओपिनियन लेता है. बट लेजिस्फेरी स्टाइल ऑर्गेनाइजेशन में तब अडॉप्ट की जाती है जब कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में जो एम्प्लॉयज़ हैं वो वेल क्वालिफाइड हों, एक्सपीरियंसड हों, सेल्फ मोटिवेटेड हों, ओके, एज वेल एज दे आर वेल ट्रेन एंड रेडी टू एज्यूम रिस्पॉन्सिबिलिटी. वो रिस्पॉन्सिबिलिटी बियर करने के लिए भी तैयार हों. सो आज हम लोगों ने बेसिकली दो चीज़ें कवर की. पहली चीज़ें द डिफरेंट स्टाइल ऑफ लीडरशिप, ऑटोक्रेटिक डेमोक्रेटिक एंड फ्री रेन, एज वेल एज वी आर ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट द डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट स्टाइल ऑफ लीडरशिप. कुछ छोटे छोटे टॉपिक्स बच गए हैं, उन पे भी हम लोग आज के वीडियोस में कंप्लीट कर लेते हैं. और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फोर्थ पिलर ऑफ द डायरेक्टिंग प्रोसेस, दैट इज़ कम्युनिकेशन पे डिस्कस करेंगे. तो ये छोटे टॉपिक्स में पहला टॉपिक है डिफरेंस बिटवीन डायरेक्टिंग एंड सुपरविजन. वॉट इज़ अ डायरेक्टिंग एंड सुपरविजन? यू नो वेरी वेल, सुपरविजन इज़ अ पार्ट ऑफ डायरेक्टिंग. एंड वॉट इज़ द मीनिंग ऑफ डायरेक्टिंग? डायरेक्टिंग मीन्स गाइडिंग, इंस्ट्रक्टिंग, मोटिवेटिंग एंड ओवरसीइंग द पीपल सो दैट दे मे वर्क एफिशिएंटली. बट इन द सुपरविजन वी कैन से सुपरविजन मीन्स गाइडिंग एंड कंट्रोलिंग द एक्टिविटीज ऑफ द सबॉर्डिनेट सो दैट द डिजायर्ड रिजल्ट मे बी अचीव. इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द डायरेक्टिंग, तो डायरेक्टिंग इंक्लूड्स सुपरविजन, मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन. बट सुपरविजन इंक्लूड्स ओनली अ सुपरविजन वर्क. सो सुपरविजन इज अ पार्ट ऑफ डायरेक्टिंग. सो इन द थर्ड डिफरेंस, ऑन द बेस ऑफ नेचर, डायरेक्टिंग इज अ एग्जीक्यूटिव फंक्शन. एग्जीक्यूटिव मतलब जो अभी तक हमने प्लानिंग, ऑर्गेनाइज, स्टाफिंग किया उसको एग्जीक्यूट करता है. सुपरविजन सिर्फ ऑपरेटिंग फंक्शन होता है. जब वर्क होता है तो उस वर्क को मॉनिटर करना, तो काम सही ढंग से हो रहा है कि नहीं हो रहा है. द नेक्स्ट डिफरेंस बिटवीन, इन द प्रीवियस वीडियोज वी डिस्कस्ड डिफरेंट incentive. There are basically two types of incentive, monetary and non-monetary incentive, you know very well. So what are the differences between monetary and non-monetary incentive? Monetary incentive are those which are provided in terms of money. Yani monetary incentive wo hota hai jo superior apne subordinates ko money ke terms mein provide karta hai, but the non-monetary incentive wo hote hain which are provided to the satisfy the social and psychological needs ko fulfill karta hai, jo unke social needs ko fulfill karta hai and psychological needs ko. अगर हम बात करें एग्जांपल पे, तो मॉनेटरी नीड्स आर इंक्लूड्स अ को पार्टनरशिप, बोनस, प्रॉफिट शेयरिंग. बहुत तरह के इंसेंटिव थे, जैसा हमने आप पढ़ा था मॉनेटरी में, पेन अलाउंसेस, प्रोडक्टिविटी लिंक वेजेस इंसेंटिव, बोनस, प्रॉफिट शेयरिंग, स्टॉक ऑप्शन, रिटायरमेंट बेनिफिट्स, परक्यूजिट्स. वेर इज इन केस ऑफ नॉन मॉनेटरी इंसेंटिव वी आर टॉकिंग अबाउट दी स्टेटस, ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट, कैरियर एडवांसमेंट अपॉर्चुनिटीज, जॉब इनरिचमेंट, एम्प्लॉयज रिकॉग्नाइजेशन प्रोग्राम, job security, employees participation and employees empowerment. So they are basically various kind of monetary incentive and non-monetary incentive. दोनों का aim यही होता है कि हम अपने employees को motivate करें ताकि वो एक सही direction में work करें. Because with the help of motivators, with the help of incentive, we can easily motivate our employees and which helps to achieve a predetermined goal of the organization easily. So आज के इस पूरे वीडियोस में हम लोगों ने काफ़ी टॉपिक पे डिस्कस किया. आई होप कि जितने टॉपिक्स मैं कन्वे करने की कोशिश किया हूँ आपको काफ़ी हद तक समझ में आया होगा. बट इफ़ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट, सजेशन ऑफ रिगार्डिंग दिस टॉपिक, सो प्लीज़ आस्क मी इन द ऑनलाइन क्लासेस एंड
व्हाट्सएप ग्रुप। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।